हमारे पास बेरिंग लगाना है। इसमें बेरिंग सही से नहीं जा रही है, इसमें नहीं जा रही है। लेद यहाँ पे है नहीं है, तो बेरिंग को फंसाने के लिए हमारे पास एक बगल लेद के एक जुगाड़ है अभी ना। आप देख सकते हो ये ग्राइंडर के पत्ते हैं जो कि घिसने वाले हैं। ये लगा ना, बिल्कुल छन जाते हैं। उसके बाद में ऐसे ये पेस्ट लगाया है, 10 नंबर का नट इसमें कसा है। दोनों साइड से 2 चक्के लगाए हैं, दोनों साइड से कस दिए हैं। देखो, एक इधर से कसा है, एक इधर से कसा है, 2 चक्के कस दिए। अभी देखो जुगाड़ हम चलाएंगे, बिल्कुल घिसने का अंदर, एकदम शानदार तरीका। देसी जुगाड़ है। एक वहाँ तो कौन डरता है बटन होना बाबू अभी चल रहा है, लगाओ लगाओ। बिल्कुल हाथ से जाना चाहिए। बगल लेद की जुगाड़ है ये, बगल लेद की। यही बहुत जोंक है बात है। जोंक ग्राइंडर लगाओ तो कहा था ये तुम्हारा का बराबर तक तो पहुंच रही है, अंदर तक जाना चाहिए। अंदर तक ना जा पाए भाई। हल्के हाथ से ठोको ना। बस बहुत है बार ना करे क्या तो मोबाइल की फोटो संग है वो या वीडियो थी संग है चेक करो, टेढ़ी गई है पर मत करे वो तो इसमें लगाना है।